इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पबजी के अंदर हमें एक सेटिंग्स मिलती है जिसका नाम है यहाँ पर बोल्ट एक्शन रिफिल और क्रॉस ऑफ फायरिंग मोड। तो इस सेटिंग्स को हम कैसे रिलीज़ कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स पर जाने के बाद यहाँ पर बेसिक पर जाते ही तो आपको तीसरे नंबर पर ये सेटिंग्स मिल जाएगी। तो यहाँ पर ये टैब पर तो आती है, लेकिन रिलीज़ करना चाहें तो आप यहाँ पर रिलीज़ पर क्लिक करके इसे रिलीज़ कर सकते हैं। तो ये प्रोसेस रहता है इसका। अगर यहाँ पर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।